हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैं बोल रही हूँ सखी, आज मैं आपको ले चलती हूँ अमरूद के ओर। तो ये देखिए, अमरूद का प्लांट है। इसका खास फ़ायदा है कि इसके हल्के सेवन से आपका वजन कम होगा। अमरूद के पत्ते शरीर के अंदर कॉम्प्लेक्स स्टार्च को शुगर में बदलने से रोकते हैं और शरीर में कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल होने वाले पदार्थों में बदलने से रोकते हैं। इस प्रक्रिया का वजन कम होता है और काफ़ी वजन कम करने में सहायता मिल जाती है।